जगन्नाथ मैं बेलपाड़ झारसुगुड़ा जिलूर कौच रवि सावत। मु एलोपैथिक मेडिसिन वर्ष है खाऊली। मोर गैस प्रॉब्लम थिला आजमा कफ आ झाड़ा सफा हो नाला। मु बहुत माने अनुभव माने बहुत असुविधा अनुभव करुँगी। बायोबेटिक आयुर्वेदिक मसे है खाଇବା द्वारा मु बहुत बहुत भल अनुभव करुँची। मोर गैस भी नहीं बहुत भल लगुच। जी बायोबेटिक मत देती धन्यवाद दूची। जी बायोबेटिक कंपनी की मोर धन्यवाद। आ समस्त को मोर अनुरोध से बायोबेटिक आयुर्वेदिक खाई उपकृत हूँ।